बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आई एम अली औरंगजेब फ्रॉम फैकल्टी ऑफ कंप्यूटिंग साइंस एंड आईटी। द सब्जेक्ट नेम इज इंट्रोडक्शन टू आईसीटी। टुडे वी विल डिस्कस ऑन द चैप्टर नंबर 3, इनपुट डिवाइसेस। दीज आर द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द चैप्टर नंबर 3। व्हाट इज इनपुट? Data or instructions entered into the memory of computer. What does it mean? It means that act of entering data is called the input, and that input is processed by the processor. And when the input processed, we will get the output. Those devices which are responsible to get the input, that devices is called the input device. Input devices or input device is any hardware component. There are a lot of the input devices are available. We will discuss later. Actually, these devices are hardware components that allows user to enter the data and instructions. What are the two major types of the input? Input is categorized on the basis of data as well as instructions. Data basically is one of the unprocessed information, unprocessed text, numbers, images, audio and video. So data may be in the form of the ABC characters, symbols, and the instructions consist on the programs, statements, commands, and it depends upon the user responses. What does it mean? What type of instructions user want to give to the computer? Number one is input device is a keyboard. A keyboard basically categorized on the basis of AT style and ATX style. In the period of the 1980s, we used AT advanced technology styles. The total number of the keys were used 80 to 90 keys. And nowadays we are using the ATX advanced style extended technology, ATX, Advanced Extended Technology. As you are looking to the image, the keyboard is consist on the functional keys from F1 to F12 keys, and there is a one of the numerical keypad. The range of the numerical keypad is a 0 to 9. And there are some of the application keys are available. And the typing area, numerical keypad, function keys, special keys, we can give the input through these keys. So the typing area are the major one of the alpha keys based on the characters A to Z. The concept of the keyboard was conceived from the typewriter in the old era, but nowadays we are also using the typewriter, but the concept of the keyboard was conceived from the typewriter. And this is the insertion point. The blinking vertical bar that indicates where the next character you type will be displayed. Basically, this insertion point indicates where you want to insert the new text or the character. How are keyboards attached?
They are attached on the desktop computers. We can attach through the cable or wires, through the USB port, through the PST port, and some different type of the keyboards are available. One of the wireless keyboards that communicate with a receiver attached to the port on the system unit. Keyboards are available on the mobile. Another device is called the mouse. It's one of the hardware. Mouse is one of the input device. And there are the different type of the mouse are available. Mechanical mouse, optical mouse, laser mouse, air mouse, wireless or Bluetooth mouse. We use an old mouse like the trackball are used to point or the cursors. And there are two major buttons on the mouse, right and left buttons. And these buttons perform their different tasks. The major function or common operations are available. Like we can point through the mouse, we can click either the right click or double click. We can drag, we can rotate through the mouse. The trackball, a stationary pointing device with a ball on its top or side. To move pointer, ये जो trackball होते हैं ये basically mouse में होते हैं, कभी top पे होते हैं और पुराने जमाने में जो अगर आप mouse देखेंगे तो ये उनके back end side पे होते थे और ये basically pointer को move कराने में help करते हैं. What are touchpad? Touchpad area, a small flat rectangular area where pointing device is to point through the sensitive or to move the some pointers. We can use this touchpad that consists on the two right and left buttons. Another is a pointing sticks. Is pointing device shaped like the pencil eraser. Light pen, handheld input that can be detect the light. Touch screen, as you know that touch screen, a touch area of the screen with the fingers. Nowadays some screens are available. We can give the input through the touch screen. One of the touch pen are available. We can touch the tablet or the some type of laptops. Digital pen, it's one of the like the ballpoint pen but uses pressure or have a tiny digital camera to write text and draw line. ये ऐसा पेन होता है जिनके थ्रू आप बहुत सारे जो है टेक्स्ट या कोई भी लाइन वगैरह जो है ड्रॉ कर सकते हैं. एंड मोस्टली ये बहुत सारे जो है ग्राफिक्स टेबलेट्स होते हैं उनके साथ यूज किया जाता है. द गेमिंग कंट्रोलर, ये भी एक इनपुट डिवाइसेस हैं जिनके थ्रू आप गेम को कंट्रोल कर सकते हैं, गेम को हैंडल कर सकते हैं. लाइक द गेम पैड है, लाइक द जॉयस्टिक है, लाइट गन है, डॉन्स पैड है. व्हाट इज द टच सेंसिटिव पैड? इट्स वन ऑफ द इनपुट डिवाइस ऑन अ पोर्टेबल मीडिया प्लेयर दैट इनेबल यूजर टू स्क्रॉल थ्रू एंड प्ले म्यूजिक. आपने बहुत सारे ऐसे मीडिया प्लेयर देखे होंगे जहां पर टच सेंसिटिव पैड होता है उनके ऊपर और जिनके थ्रू आप जो है you can watch the volume watch the videos and adjust the volume and customize your settings. The voice input, abhi jo main baat kar raha hu basically I am the using some of the microphone and these are the input devices
And we can say that the process of entering input by speaking. I am speaking. Whatever I am speaking, basically, before जो मेरा वॉइस है बोलने से पहले जो मैं बोल रहा हूँ जो माइक्रोफोन में जाने से पहले ये मेरा वॉइस जो है एनालॉग वॉइस होता है और जब ये कन्वर्ट हो जाता है इनटू द माइक्रोफोन और ये डिजिटल वॉइस बन जाता है वॉइस रिकॉग्निशन. वॉइस रिकॉग्निशन इज वन ऑफ द बिग एरिया इन द फील्ड ऑफ द नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग. इट मीन्स कि समवन इज स्पीकिंग एंड want to recognize the voice on the basis of similarities as well as dissimilarities. आप ये capability होती है computer के अंदर या capability होती है computer के model के अंदर या capability होती है computer के अंदर वो technologies जो आप use कर रहे हैं जिनके through आप किसी voice को recognize कर सकते हैं. Like the जैसे आजकल आपने artificial intelligence का देखा होगा मशीन लर्निंग या डीप लर्निंग के मॉडल्स को देखा होगा उनमें बहुत सारे ऐसे वॉइस रिकॉग्नाइज या न्यूरल नेटवर्क बेस्ड दूसरे भी मॉडल होते हैं या और भी मॉडल होते हैं जो वॉइस को रिकॉग्नाइज कराने में हेल्प करते हैं. एक और इनपुट डिवाइस है जिसको हम MIDI कहते हैं. MIDI स्टैंड्स फॉर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट डिजिटल इंटरफेस. ये बेसिकली एक्सटर्नल डिवाइस होती है इंटरनल नहीं होती. Like the electronic piano keyboard जहां पर आप कोई भी जो है sound या कोई भी input दे सकते हैं और ये basically singing में भी काम आ सकते हैं. How is data entered into smartphone? जो हमारे पास smartphone होते हैं how we can enter the data? We can enter through the microphone or we can use a lot of the digital cameras or a lot of the touch sensitive pads are available. We can enter the input. Portable keyboard. A portable keyboard is a full size keyboard that communicates with the phone. जैसे आपके tablet PCs हैं PDAs हैं फोन है उनके साथ जो कीबोर्ड होते हैं वो उनको हम पोर्टेबल कीबोर्ड कहते हैं. पोर्टेबल मीन के मूवेबल. व्हाट इज अ स्मार्टफोन? द यूजर्स कैन इनपुट एंड सेंड टेक्स्ट मैसेजेस. जो भी यूजर कोई इनपुट दें और वो टेक्स्ट या कोई भी मैसेज दें एंड या कोई पिक्चर्स या कोई साउंड या कोई वीडियो and that phones are the built-in or attachable camera. उन बहुत सारे कैमरा फोन के ऊपर बहुत सारे कैमरा जो है built-in होते हैं. Tablet PC, mobile computer that includes handwriting recognition software. आपने बहुत सारे ऐसे मोबाइल कंप्यूटर देखे होंगे जहां पर अगर आप कोई भी सिग्नेचर देते हैं या कोई भी हैंड रिटन आप टेक्स्ट लिखते हैं देखें दे टाइप ऑफ द सॉफ्टवेयर रिकॉग्नाइज इजीली. डिजिटल कैमरा. जब आप इमेज कैप्चर करने से पहले आप तस्वीर लेते हैं थ्रू द कैमरा और वो तस्वीर जो कैप्चर होती है दैट विल बी द डिजिटल पिक्चर. वी कैन पोस्ट द पिक्चर्स ओवर द वेब. वी कैन डाउनलोड द पिक्चर. वी कैन सेंड द पिक्चर एंड दिस इज द वन ऑफ द वर्किंग फंक्शन ऑफ द डिजिटल कैमरा वेयर इन स्टेप वन Point point to the image to photograph and take the picture. Light passes into the lens of the camera. सबसे पहले आप image को point out करें, focus करें. आप
उसके बाद द इमेज इज अ फोकस्ड ऑन द चिप कॉल्ड चार्ज कपल डिवाइस. थर्ड वन इज द चार्ज कपल डिवाइस जनरेट एन एनालॉग सिग्नल दैट रिप्रेजेंट द इमेज. एंड द फोर्थ स्टेप द एनालॉग सिग्नल इज कन्वर्टेड इनटू द डिजिटल सिग्नल बाय एन एनालॉग डिजिटल कन्वर्टर. एंड फाइनली अ प्रोसेसर इन द कैमरा एडजस्ट द क्वालिटी ऑफ द इमेज एंड यू विल स्टोर द डिजिटल इमेज ऑन अ मैनेजर मोबाइल आर स्टोरेज. जब आप कोई भी कैमरा के थ्रू कोई पिक्चर कैप्चर करते हैं तो बेसिकली उसमें जो इमेज है या जो कैमरा की जो रेजोल्यूशन है डिपेंड्स अपॉन द नंबर ऑफ पिक्सल्स आर द पिक्सल रेट. चाहे आप उसकी शार्पनेस बढ़ाएं चाहे किसी इमेज की क्वालिटी बढ़ाएं, तो जितने ग्रेटर द नंबर ऑफ द पिक्सल्स होंगे उतनी क्वालिटी उसकी बेहतर होगी. वीडियो इनपुट प्रोसेस ऑफ एंटरिंग फुल मोशन ऑफ इमेजेस इनटू द कंप्यूटर. वीडियो कैप्चर कॉर्ड इज एडाप्टर कॉर्ड दैट कन्वर्ट्स एनालॉग वीडियो सिग्नल इनटू द डिजिटल सिग्नल. डिजिटल वीडियो कैमरा रिकॉर्ड द वीडियो एज अ डिजिटल सिग्नल्स. जिस तरह आप कैमरा के थ्रू इमेज कैप्चर कर रहे होते हैं तो सेम लाइक दैट आप वीडियो को भी जो है आप रिकॉर्ड कर सकते हैं. अनदर इज लाइक द वेबकैम इज वन ऑफ द वीडियो कैप्चरिंग डिवाइस. आप कोई ईमेल सेंड कर रहे हैं, मैसेज सेंड कर रहे हैं या वीडियो अटैचमेंट कर रहे हैं तो यू कैन या आप वेब के ऊपर लाइव कोई ब्रॉडकास्ट कर रहे हैं अपनी वीडियो ओवर द इंटरनेट. तो आजकल आपको पता है कि बहुत सारी लैपटॉप के अंदर कैमरा अवेलेबल होता है, नहीं तो आप अलग से वेबकैम को यूज कर सकते हैं. वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग आप जब भी कोई ऑफिशियल मीटिंग कर रहे होते हैं एक या एक जगह जहां आप टू और मोर ज्योग्राफिकली सेपरेटेड पीपल हु यूज द नेटवर्क और द इंटरनेट टू ट्रांसमिट ऑडियो एंड वीडियो डेटा. अगर आप डिफरेंट लोकेशन पे बैठे हुए हैं, फॉर एग्जांपल HEC जो है वो यूनिवर्सिटीज के साथ कोई मीटिंग अरेंज करना चाहती है तो दे कैन लिंक थ्रू द वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग. दे कैन कम्युनिकेट थ्रू द वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग एंड यू नीड टू वाइट बोर्ड स्कैनर. स्कैनर के बहुत सारे टाइप होते हैं जैसे कि फ्लैट बेड है, पेन और हैंडल्ड स्कैनर है, शीट फीड है और ड्रम स्कैनर होते हैं. स्कैनर बेसिकली एनालॉग डॉक्यूमेंट को डिजिटल डॉक्यूमेंट में कन्वर्ट करते हैं और इसमें जो बहुत सारे जो सॉफ्टवेयर हैं लाइक द ऑप्टिकल करेक्टर रिकॉग्निशन OCR जो होते हैं उनकी है मदद पेश आती है. लाइट सेंसिंग डिवाइस स्कैनर द लाइट सेंसिंग डिवाइस. They read the printed text and graphics. Used for the image processing, converting paper documents into the electronic images. ये फ्लैट बेड स्कैनर है. आप अगर स्कैनर के पोर्ट के साथ स्कैनर को कनेक्ट करें ऑप्टिकल रीडर है. Optical reader is a device that uses the light source to read the character marks and code and then converts into the digital data. It's one of the computer vision or image processing field. Lot of the work is going on this field like the OCR and optical mark recognitions. आपने देखा होगा कि बहुत सारी यूनिवर्सिटीज जो हैं हैंड रिटन
आंसरिंग कॉपी जो है उनको उन डिवाइसेस के थ्रू जो है उन टेक्स्ट को रिकॉग्नाइज करते हैं और दे कैन जनरेट द रिजल्ट। व्हाट इज अ टर्न अराउंड अ डॉक्यूमेंट? दैट इज अ डॉक्यूमेंट दैट यू रिटर्न टू द कंपनी दैट सेंट इट। अ पोर्शन यू रिटर्न हैज इंफॉर्मेशन प्रिंटेड इन OCR कैरेक्टर्स। आप देखते हैं कि जब आप एक छोटा सा जब बिल पे करते हैं तो उनके थ्रू आप एक छोटा सा डॉक्यूमेंट रिटर्न करते हैं। बारकोड रीडर, बारकोड आपने देखा होगा कि ब्लैक एंड व्हाइट वर्टिकल लाइन होती हैं जिनको रीड करने के लिए एक इनपुट डिवाइस की जरूरत पेश आती है जिनको हम बारकोड रीडर कहते हैं। और दैट डिवाइस यूज द लेजर बीम फॉर व्हाट पर्पस? टू रीड द बारकोड। क्या होता है उन बारकोड के अंदर? किसी भी प्रोडक्ट या आइटम का नाम होता है, प्रोडक्ट नेम होता है, प्रोडक्ट की डिस्क्रिप्शन होती है, प्रोडक्ट की स्पेसिफिकेशन होती है, प्रोडक्ट की प्राइस होती है और प्रोडक्ट का कोई मॉडल नंबर होता है। तो ईच एंड एवरीथिंग आर इनकोडेड एंड टू बारकोड। व्हाट इज अ बारकोड? लाइक आई ऑलरेडी टोल्ड, इट्स वन ऑफ द आइडेंटिफिकेशन कोड दैट कंसिस्ट ऑफ सेट ऑफ वर्टिकल लाइंस। जैसे मैंने कहा ब्लैक एंड व्हाइट जो वर्टिकल लाइन है जहां पर पॉइंट ऑफ सोयल, पोस्ट नेट या यूनिवर्सल UPC यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड आर गिवन। एनदर इनपुट डिवाइस दैट इज कॉल्ड द RFID रीडर। RFID बेसिकली रीड्स द इंफॉर्मेशन ऑन द टेक बाय रेडियो वेव्स। ये रेडियो वेव्स के ऊपर काम करती हैं और दैट कैन बी हैंडल्ड डिवाइसेस आर माउंटेड इन ए स्टेशनरी ऑब्जेक्ट। ये हैंडहेल्ड जो आपकी मूवेबल डिवाइसेस जो हैं उनके साथ इनको माउंट किया जाता है। लाइक आपका ATM कार्ड जो है और मैग्नेटिक स्ट्रिप कार्ड रीडर दैट रीड द क्रेडिट कार्ड्स और ATM कार्ड्स। जो MICR है, MICR मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकॉग्निशन दैट रीड द टेक्स्ट प्रिंटेड विद द मैग्नेटाइज्ड इंक। जो आप चेक के ऊपर जो लिखा हुआ होता है कुछ भी उनको जो है रीड करती हैं ये डिवाइस। डेटा कलेक्शन डिवाइस, ऑब्टेन डेटा डायरेक्टली एट अ लोकेशन वेयर ट्रांजेक्शन आर इवेंट टेक्स प्लेस। आपने देखा होगा कि आजकल ट्रैफिक पुलिस के पास एक डिवाइस होती है जो चालान, उसमें या चालान फीस जो इंसर्ट करते हैं और वो एक रिसिप्ट देते हैं और उनका पूरा डेटा जो है ट्रांसमिट डेटा ओवर द नेटवर्क। पॉइंट ऑफ सेल, पॉइंट ऑफ सेल जो है it is used for the records, purchases, process, the credits or debit cards and update inventory. Point of sale terminal जो होते हैं जब आप कोई चीज परचेज करते हैं ये वहां पर जिस तरह आपकी बारकोड डिवाइसेस होती हैं तो बेसिकली these are the one of the touch screens with the graphical user interface that reads the customer's personal data from the magnetic strip. टर्मिनल्स लाइक द ATM मशीन्स, बायोमेट्रिक इनपुट जब आप थंब देते हैं फॉर व्हाट पर्पस? फॉर ऑथेंटिकेशन। एंड जो आपकी जो फिंगरप्रिंट है, जो फिंगर होती हैं या पाम सिक्योर होती हैं वो बेसिकली यूनिक आइडेंटिफिकेशन होती है और इट इज ईजी टू वेरीफाई एनी पर्सन। बायोमेट्रिक डिवाइस या बायोमेट्रिक जो टेक्नोलॉजी है नॉट ओनली यूज फॉर द फिंगरप्रिंट बट इट इज यूज फॉर द वॉइस वेरिफिकेशन सिस्टम
if you want to store the one of the device, if you want to develop one of the device based database, and any controller things you want to connect with the device, so it will be match the patterns or voice patterns. Signature verification systems. आपने देखा होगा कि जब आप सिग्नेचर देते हैं तो वो आपकी सिग्नेचर पूरा कंप्यूटर के अंदर उसके डेटाबेस में जाकर स्टोर होती है, और उनके पास इस टाइप की एप्लीकेशंस होती हैं जो आपकी नेक्स्ट टाइम अगर सिग्नेचर दें तो वो आपकी सिग्नेचर को मैच करवाया जाता है, मीन क्या वो पैटर्न मैच करवाया जाता है, क्या आपके वो सिमिलरिटीज है या नहीं है. आयरिस रिकॉग्निशन, आंखों के रेटिना को आप रिकॉग्नाइज करते हैं, आप आंखों के रेटिना के थ्रू आप डायबिटिक मालूम कर सकते हैं. ये आजकल जो इस टाइप के जो काम है वो एआई के थ्रू बहुत अच्छे तरीके से हो रहे होते हैं. तो ये यहां तक ये इनपुट था. नाउ वी विल मूव ऑन दी आउटपुट डिवाइसेस. आउटपुट डिवाइसेस, आउटपुट हम कहते हैं कि जब आप डेटा, जब आपकी प्रोसेस हो जाए और वो डेटा प्रोसेस होकर कोई ना कोई यूजफुल फॉर्म या मीनिंगफुल फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए. आउटपुट डिवाइसेस जितनी भी हैं वो सारी की सारी हार्डवेयर डिवाइसेस कहलाती हैं, या हार्डवेयर कंपोनेंट हम उनको कहते हैं. आउटपुट डिवाइसेस को हम डिस्प्ले डिवाइस भी कहते हैं इन टर्म्स ऑफ द मॉनिटर. अगर output device that visually conveys the text, graphics and video information. ऐसी output device जो हमें text या graphics या कोई भी video information display करा कर दे या display provide करें, और उस display को हम कहते हैं soft copy. जितने भी monitor हैं या जितने भी output devices हैं वो सारे के सारे peripheral devices उनको कहा जाता है. विकास प्रेफरल डिवाइसेस हम उनको कहते हैं इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस, आईओ डिवाइसेस. इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस को हम प्रेफरल डिवाइसेस कहते हैं. व्हाट इज एन एलसीडी मॉनिटर? लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले. इट हैज अ स्मॉल फुटप्रिंट. अ मोबाइल डिवाइसेस दैट कंटेन एलसीडी डिस्प्लेस लाइक द नोटबुक कंप्यूटर टेबलेट पोर्टेबल मीडिया एंड स्मार्टफोन्स डिपेंड्स अपॉन द यूजर्स. सम यूजर्स पोजिशंस टू आर मोर मॉनिटर साइड बाय साइड आर स्टेक्ड. तो अलोस यूजर्स यूजर्स टू रन मल्टीपल एप्लीकेशन साइमल्टेनियसली. दीज आर दी सम एलसीडी स्क्रीन्स which are used with the smartphones, portable media player, tablet PCs, notebooks. Resolution. Number of horizontal and vertical pixels in a display device. Resolution is basically based on the pixels. And pixel stands for the picture element. Pixel contains three colors, RGB, red, green and blue. The sharpness and clarity of the images depends upon the resolution. Jitni resolution better hogi, utni quality of picture better hogi. We can connect
there are different type of the LCD monitors or the monitors with the video cards, like the digital video interface VDI, S video port, and the standard monitor port that is called the VGA. Also, we can use the HDMI port on a computer, or we can connect through the HDMI to VGA or VGA to HDMI by using the connector. What is a plasma monitor? It displays image by applying voltage to layer of gas. Larger screen size and richer color as compared to the LCD, but this type of the monitor are very expensive. Digital television and HDTV. This type of the display devices are used the digital signals to produce the crisper high quality output on LCD and plasma television. HDTV stands for the high definition television, that is a most advanced form of the digital TV. Nowadays the PTCL is offering for watching the movies or the TV or the cables. You can browse through the internet. CRT monitors. CRT stands for the cathode ray tube. It's one of the a vacuum tube that contains one or more electron gun and phosphorescent screen used to display the image. It modulates or deflect on electron beam that reflect or create the image. And the monitor are categorized the one monochrome monitor. Monochrome means one color with the black background. The grayscale monitor, that vary degree scale. And other are the color monitor. We can say that it supports 4 to 16 million colors. Each and every monitor has a different type of the resolutions. And nowadays we are using the light emitting diodes, LED or LCDs, that are full with the dynamic RGB. So in a CRT monitor, a screen coated with a tiny dots of the phosphorus material. Each dot consists of a red, blue and green phosphor. As I already told to you, each pixel contains three colors, RGB. Actually that is a BGR, but we can say that's the RGB. And through ही बाकी जो हमें जो कलर मिलते हैं जो बैंड ऑफ द कलर जो मिलते हैं तो एक्चुअली जो बेस कलर हैं वो ये तीन हैं और जो बहुत सारी डिफरेंट साइज आर अवेलेबल फॉर द सीआरटी मॉनिटर्स 15 17 19 20 एंड 22 इंचेस अनदर डिवाइस अनदर हार्डवेयर component is called the printer. Printer is one of the output device that generate the hard copy. In a monitor, जो हमें display पे नजर आ रहा था हम उसको soft copy कह रहे थे और जो printer कोई print generate करता है तो हम उसको hard copy कहते हैं. और there are two or orientations paper in a printers. One is the portrait or landscape. आप जब भी कोई प्रिंट लेते हैं
ओवर द प्रिंटर्स, आप प्रिंटर की जो सेटिंग है, जो उसकी ओरिएंटेशन है, या तो आप पोर्ट्रेट में करते हैं मीन के इन द फॉर्म ऑफ द वर्टिकल, या तो आप लैंडस्केप करते हैं इन द फॉर्म ऑफ द हॉरिजॉन्टल. इट डिपेंड्स अपॉन द योर वर्क एंड योर जॉब और योर टास्क. एंड अ लॉट ऑफ द पेपर साइज आर अवेलेबल, लाइक द लीगल पेपर्स, लाइक द A4 साइज, A3. अगर आप कंप्यूटर बाय करना चाहते हैं तो व्हाट डू यू नीड? नंबर वन, यू लुक टू द योर बजट. इफ यू वांट टू परचेज योर प्रिंटर, इनिशियली यू शुड चेक आउट द मॉडल ऑफ द प्रिंटर्स, कंपनी ऑफ द प्रिंटर्स, ब्रांड नेम ऑफ द प्रिंटर, स्पीड ऑफ कंप्यूटर एंड द कंपेटिबिलिटी ऑफ द प्रिंटर, के किस कंप्यूटर के साथ इसकी कंपेटिबिलिटी है भी या नहीं है. और ये देखते हैं कि कौन सा प्रिंटर आप परचेज करना चाहते हैं, कलर या ब्लैक एंड व्हाइट. देर आर मेजर टू टाइप्स ऑफ द प्रिंटर. Some printers are the impact printer and some printer are the non-impact. And third one, we can mention the large format printers. Basically, the impact printers are the types of the printers that are creating direct contact between the ink ribbon and the paper. It's one of the forms of the characters and graphics without striking the paper. This type of the printers are the non-impact. Non-impact printers, they do not create the direct contact between the ribbon and paper, like the laser printer and the inkjet printer. The resolution of the printer depends upon the DPI. We can measure the resolution of the printers in DPI, dot per inch. It depends upon the quality or the sharpness of printer document. जो प्रिंटर की जैसे जितनी डीपीआई ज्यादा होगी उतनी उसकी जो है क्वालिटी बेहतर होगी. इंकजेट प्रिंटर है जिसमें प्रिंट हेड गिवन है और कार्टेजेस आर द गिवन, जहां पर आप देखे स्प्रे ऑन अ पेपर. How does an inkjet printer work? In step 1, a small resistor heats the ink, causing the ink to boil and form a vapor bubble. Step number 2, the vapor bubble forces the ink through the nozzle. Step number 3, ink drops onto the paper. And the finally, vapor bubble collapses, fresh ink is drawn into the firing chamber. Photo printer. अक्सर आप स्टूडियो जाते होंगे और वहां पर आप देख रहे होते हैं कि वहां पर कलर प्रिंटर्स आर यूज्ड. फॉर व्हाट पर्पस? फॉर फोटो. एंड दिस टाइप ऑफ द प्रिंटर्स आर अटैच्ड विद अदर डिजिटल कैमरास. अब वो जमाना नहीं रहा कि आप एक कैमरा लें और रोल वाली जो है रोल उसमें डालें और कैप्चर करें इमेज या पिक्चर्स और फिर उनको जो है आप उनकी रोल को साफ करवाएं. नाउ डेज डिजिटल कैमरास आर अवेलेबल एंड यू कैन कनेक्ट विद द डिजिटल कैमरा एंड व्हेन यू गिव द कमांड टू द फोटो प्रिंटर
the photo print will be available. लेजर प्रिंटर, लेजर प्रिंटर आर हाई स्पीड हाई क्वालिटी नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर. आजकल हम बहुत सारे जितने भी प्रिंटर आजकल यूज कर रहे हैं वो लेजर प्रिंटर है, और इनकी जो क्वालिटी है प्रिंटिंग की वो हाई क्वालिटी है, और डिपेंड्स अपॉन दी रेजोल्यूशन ऑफ प्रिंटर. एंड लेजर प्रिंटर रेजोल्यूशन स्टार्ट फ्रॉम दी 1200 टू 2400 DPI, और ये इंकजेट प्रिंटर से फास्टर होती है और मोर कॉस्टली भी होती है. थर्मल प्रिंटर जनरेट्स द इमेजेस बाय पुशिंग इलेक्ट्रिकली हीटेड पिंस अगेंस्ट हीट सेंसिटिव पेपर. एंड अ डाई सब्लिमेशन प्रिंटर इज आल्सो कॉल्ड द डिजिटल फोटो प्रिंटर, यूजेस हीट टू ट्रांसफर डाई टू स्पेशली कोटेड प्रिंट पेपर. Mobile printer are small, lightweight, battery powered printer that allows mobile user to print from notebook computers like the tablet PC, smartphone. It means ke the movable printers. जब आप market जाते हैं, बड़े mall पे जाते हैं और वहाँ पे अगर आपको छोटे printer नजर आते हैं, the type of the movable printers. The label printers, basically the type of the printers print the barcodes. Plotters are the large format printer that create the photorealistic quality color prints. आप banners print करवाते हैं, आप advertise commercial print करवाते हैं, आप कोई अखबार के लिए यूज करते हैं, आप बड़ी स्क्रीन के लिए यूज करते हैं, तो इस टाइप के जो प्रिंटर है वो जो है, या आप की डिजाइनिंग के लिए यूज करते हैं, ड्राइंग मैपिंग के लिए यूज करते हैं, तो वहां पर लार्ज फॉर्मेट प्रिंटर यूज किए जाते हैं. डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, ये ऐसे प्रिंटर होते हैं जो पेपर के ऊपर रगड़ कर चलते हैं. Impact printers, these are dot matrix are the impact printers, and that produces printed images when tiny wire pin strike ribbon. जैसे शुरू में मैंने कहा कि the type of the printers are creating direct contact between the ink ribbon and the paper. Line printer, the type of the printer are high speed impact printers that prints entire line at a time. The speed we can measure in line per minute. Some printers work on the character per minute, line per minute, and it is based on the two types. One is the band printer and another is the shuttle matrix printer. Band printer prints fully formed characters using a hammer mechanism. Another is the shuttle matrix printer is high speed printer that works like dot matrix printer. Another devices are available like the microphone. I am speaking, basically I am giving the input. When you listen from the your microphone, basically you are listening the some of the audio output, and it is the responsibility of the audio output devices like the speakers and headsets . Another output device is called the fax machine. Fax machine is a device they transmit and receive the document over telephone line. As you know that telephone line is the work on the analog signals are the circuit switching network. So we can use the fax softwares and when we convert the original document into the digitized image,
we need a fax modem. That modem allows the analog to digital and digital to analog signals. And the modem that allows you to send and receive electronic document are the faxes. Multifunction printers. All the features are available in a one printer, like the printing, scanning, copier machine, or fax. A function may play a multifunction role. डेटा प्रोजेक्टर, आपने देखा होगा कि आपके क्लास के अंदर प्रोजेक्टर लगे हुए होते और उनके थ्रू आप जो है कोई भी इमेज या टेक्स्ट या पीपीटी या प्रेजेंटेशन जो है डिस्प्ले करवाते हैं. तो ये भी बेसिकली दिस टाइप ऑफ द डिवाइस दैट टेक्स द टेक्स्ट इमेजेस फ्रॉम द कंप्यूटर स्क्रीन एंड प्रोजेक्ट्स देम ऑनटू द लार्जर स्क्रीन. इंटरैक्टिव व्हाइट बोर्ड, ऐसे स्मार्ट बोर्ड होते हैं जिनके आप टच कर सकते हैं. फोर्स फीडबैक, जब आप गाड़ी या कोई भी डिवाइस सॉरी गाड़ी या कोई भी चीज रिवर्स करते हैं तो आपको जो रिस्पांस मिलता है थ्रू दैट डिवाइस या आप जो रिजल्ट या आउटपुट देख रहे होते हैं तो वहां पर इस टाइप की डिवाइसेस यूज की जाती हैं. तो यहाँ तक हमारा लेक्चर खत्म होता है. हमने बहुत सारी इनपुट डिवाइसेस को भी डिस्कस किया, आउटपुट डिवाइसेस को भी डिस्कस किया और उनमें कौन कौन सी इनपुट डिवाइसेस यूज हो रही हैं और आउटपुट डिवाइसेस यूज हो रही हैं. यहाँ तक कोई सवाल है तो आप पूछें. तो इंशाल्लाह हम मिलेंगे फिर नेक्स्ट लेक्चर के लिए. थैंक यू.